एक दफ़ा का जिक्र है, एक पुरसुकून गांव सुनी बरुक में एक खुश मिजाज छोटे परिंदे बीनी नामी कीनरी रहता था। बीनी एक रोशन पीले रंग का परिंदा था जिसका गाना इतना मीठा था कि फूल खिल उठते। लेकिन बीनी को एक छोटी सी मुश्किल दरपेश थी। वो सुबह देर से उठना पसंद करता था। हर सुबह इसके दोस्त खेलने, तलाश करने और सबसे रसीले कीड़े ढूंढने के लिए जल्दी उठ जाते, लेकिन बीनी तब तक सोता रहता जब तक सूरज आसमान पर बुलंद ना हो जाता। एक दिन बीनी की बेहतरीन दोस्त उना नामी चूहिया इसके दरख्त के तने वाले घर पर दस्तक देने आई। बीनी उठो, आज वो दिन है जब हम चमकती हुई घास के मैदान की सैर करेंगे। ये दुनिया का सबसे खूबसूरत मकाम है, लेकिन सिर्फ तब जब अब सुबह सवेरे वहां पहुंची ताकि शबनम के कतरे हीरों की तरह चमकते हुए देख सकी। बीनी ने जमाई ली और अपनी आंखें मिलाईं। लेकिन ना, अभी तो बहुत जल्दी है। क्या हम बाद में नहीं जा सकते? ना ने सर हिलाया। चमकती हुई घास के मैदान का जादू तब खत्म हो जाता है जब सूरज बहुत बुलंद हो जाता है। अगर तुम देर से उठोगे तो ये तुम्हें नहीं मिलेगा। बीनी ने कुछ देर सोचा। वो किसी जादुई चीज से महरूम नहीं रहना चाहता था। इसलिए पहली बार इसने जल्दी उठने का फैसला किया। इसने अपने पर फैलाए अपने परों को खींचा और मां के साथ शामिल होने के लिए नीचे उड़ गया। जब वो चमकती हुई घास के मैदान की तरफ चले तो बीनी ने कुछ हैरत अंगेज देखा। सुबह सवेरे दुनिया कितनी पुरसुकून थी। हवा ताज़ा और खुशगवार थी और सूरज ने आसमान को गुलाबी और नारंगी रंगों से सजा दिया था। इसने घास में नाश्ता करते हुए खरगोशों के एक खानदान को भी देखा। जब वो चमकती हुई घास के मैदान में पहुंचे तो बीनी हैरत से बेजुबान हो गया। मैदान छोटे छोटे शबनम के कतरात से ढका हुआ था जो धूप में खजाने की तरह जगमगा रहे थे। तितलियां हवा में रक्स कर रही थीं और फूल हल्की हवा के साथ गाते हुए महसूस होते थे। बीनी ने ऐसी खूबसूरती पहले कभी नहीं देखी थी। देखा, ना ने मुस्कुराते हुए कहा, यही वजह है कि हम जल्दी उठते हैं। जल्दी उठने वाला परिंदा दुनिया का जादू देखता है। इस दिन के बाद बीनी जल्दी उठने वाला बन गया। इसने सूरज के साथ उठकर बहुत सी हैरत अंगेज चीजें दरियाफ्त की। इसने किसी और से पहले सबसे रसीले कीड़े ढूंढे, जागती हुई दुनिया को अपने गीत सुनाए और यहाँ तक कि अपने दोस्तों को सुबह के कामों में मदद भी की। सबसे बेहतर बात यह थी कि वो कभी भी किसी मुहिम जोई से महरूम नहीं रहा। एक सुबह जब बीनी और मां ने मिलकर तुलू आफताब देखा तो बीनी ने कहा, तुम सही थी ना। जल्दी उठना सिर्फ चमकती हुई घास के मैदान को देखने के बारे में नहीं है। ये खामोश लम्हात में खुशी तलाश करने और दिन का आगाज खुश दिल से करने के बारे में है। और इसी तरह बीनी कीनरी सुनी बरुक का जल्दी उठने वाला परिंदा बन गया।